30 रुपए का स्प्रिंग लगाएं और अपनी बाइक को बेआवाज बनाएं। सबसे पहले आप बाइक के इंजन की आवाज सुनें। तो दोस्तों आपने देखा आवाज कितनी ज्यादा बुरी है इंजन की। मैं अब आपको बताता हूँ कि कैसे ये हमने स्प्रिंग लगाना है। ये स्पेयर पार्ट वाले से आपने बोलना है कि हमें टर्शनर हार्ड वाला हार्ड स्प्रिंग चाहिए। अगर आपकी बाइक से भी इंजन से इस तरह से आवाज आ रही तो आपने किस तरह सही करना है, ये हमें एक पाने की जरूरत पड़ेगी 14 नंबर की। और ये नीचे बोर्ड लगा था 14 नंबर वाला, ये हमने खोल लेना है कुछ इस तरीके से। दोस्तों जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल फ्री वाला, और आप घर में खुद ये काम कर सकते हैं। ये देखें, ये हार्ड स्प्रिंग है, ये पहले नरम स्प्रिंग होगा, ये हमने निकाल देना है और आप बिल्कुल खुद कर सकते हैं ये काम जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये दोस्तों हमने स्प्रिंग लगाना है इसके अंदर, तो हमने धक्का देना है और ये आराम से बैठ जाएगा। कोई ज्यादा यानी कि आपको कोई एफर्ट करने की जरूरत नहीं है। और मैं तरीका ही आपको ऐसे बता रहा हूँ जो आप में घर में खुद कर सकते हैं। ये हमने जो है बोल्ट दोबारा टाइट कर लिया। अब हम आपको किक मार के दोबारा से चेक करा दें। आप देख सकते हैं माशाल्लाह से इंजन के आवाज बिल्कुल ओके हो चुकी। वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।